देखिए आज हम लोग ने मशीन को खोला है और अंदर से साफ़ कर रही हूँ। पूरा बहुत ज़्यादा कचरा जम गया था। मैंने इसमें हार्पिक डाला है और हार्पिक डाल के थोड़ा देर छोड़ दूँगी। और ये वाला भी बहुत गंदा था जो अनस ने साफ़ किया है। इसको बहुत मेहनत कर रहे हैं अनस, पूरा साफ़ कर रहे हैं। पूरा इस कचरा को अनस निकाल रहे हैं। सीधे अनस क्या कर रहे हो बाबू? मैं कचरा निकाल रहा हूँ। और मम्मी की हेल्प भी हो जाएगी, बाबू कचरा भी निकाल देगा, है ना अनस? मम्मी ये वाला बहुत कड़ा है। हाँ पूरा साफ कर दो अनस।